वेल गाइस, मजे की बात चली रही है तो बाइक के एग्जॉस्ट नोट्स को सुनने से ज्यादा किसी चीज में मजा हो सकता है। तो चलो आज कुछ नया करते हैं। आज ना मैं आपको ZX-10R का साउंड सुनाता हूँ, वो भी 3 अलग अलग एग्जॉस्ट के साथ। तो चलो फिर बहुत मजा आने वाला है। वेल फर्स्ट है अपना एक्रा पोविक। तो कैसा लगा? चलो अभी नेक्स्ट सुनते हैं SC प्रोजेक्ट। So finally last one is Austin Racing.